नमस्कार दोस्तों, धन्यवाद स्पॉटलाइट गुरुजी का अपने चैनल पर इस इम्पोर्टेंट डिस्कशन को ले आने के लिए। सभी सब्सक्राइबर्स से सबसे पहले अनुरोध है, कृपया पूरे वीडियो को देखिएगा, सुनिएगा, उसके बाद अपना डिसीजन लीजिएगा। काफी दुख होता है कहते हुए कि हर साल असम मॉनसून के चपेट में आकर फ्लड के प्रॉब्लम से बहुत ही ज्यादा पीड़ित हो जाती है ये स्टेट। हमारे पास करने के लिए अभी कुछ नहीं है, शॉर्ट ऑफ फंड्स, शॉर्ट ऑफ मटेरियल, सब कुछ हमारे पास शॉर्ट है। लेकिन अगर हम एक हो जाए तो ये इस बड़े प्रॉब्लम से निकलना बहुत बड़ी बात नहीं है। जब भी हमारे स्टेट पर कोई भी ऐसी आपदा आएगी, सबसे पहले हम खड़े हो जाएंगे उस आपदा और अपने राज्य के बीच में। हमने डिटेल सर्वे किया है फ्लड हमारे आसपास के जो रीजन्स है। टोटल असम में 33 डिस्ट्रिक्ट्स हैं, जिसमें से ऑलमोस्ट 28 to 30 डिस्ट्रिक्ट्स, 28 से 30 डिस्ट्रिक्ट फ्लड के चपेट में आ चुके हैं। 8 लाख से ज्यादा लोग इस फ्लड से पीड़ित हैं। 4000 से ज्यादा विलेजेस, गांव, 1000 घर, 16 लाख से ज्यादा जानवर। हमने डिटेल सर्वे किया है हमारे आसपास के रीजन्स का, और सर्वे करने के बाद हमने कुछ डेटा कलेक्ट किया है जो मैं आपके साथ शेयर करना चाहता हूं। सबसे पहली बात, जब हम 2-4 विलेजेस में गए जो कि बाढ़ से पीड़ित हैं, सर्वे करने के बाद में पता चला सबसे बड़ी प्रॉब्लम जो उनको फेस करते हैं वो है पानी की प्रॉब्लम। सीना तक आदमी पानी के नीचे, पर पीने के लिए पानी नहीं है। इससे ज्यादा आयरनी आपको कहां मिलेगा। तो सबसे बड़ा प्रॉब्लम जो होता है हमारा पानी का प्रॉब्लम होता है। इसको हमें सॉल्व करने की सबसे पहले आवश्यकता है। आप बिना खाए पिए 4-5 दिन रह सकते हैं, पर बिना पानी का 2 दिन रहना भी मुश्किल है। तो फर्स्ट प्रायोरिटी है फ्लड अफेक्टेड रीजन्स में पानी का। सेकेंड, सैनिटेशन प्रॉब्लम। सैनिटेशन प्रॉब्लम तो हम बाद में आ सकता है, हाइजीन प्रॉब्लम हम कह सकते हैं। फ्लड के वक्त जर्म्स का जो क्वांटिटी होता है, जो अग्रेसिवनेस होता है जर्म्स के अटैक करने का, वो बहुत ज्यादा बढ़ जाता है, क्योंकि हर तरफ पानी पानी रहता है, कोई हाइजीन रहता नहीं है। इसीलिए हम लोग जनरली सोप्स प्रोवाइड करते हैं। बाद में हमने जब सर्वे किया, हमें पता चला सोप से ज्यादा हैंड सैनिटाइजर्स की जरूरत ज्यादा है। जहां पे आप सोप्स यूज करते हो, सोप्स के लिए आपको साफ पानी चाहिए। साफ पानी आपको मिलेगा नहीं। सो जितना भी अच्छा आप सोप यूज कर लो, आप अपना हाथ या फिर कोई भी बॉडी पार्ट सैनिटाइज नहीं कर सकते। इसीलिए सेकंड में प्रायोरिटी कहता हूं हैंड सैनिटाइजर्स। पहला पानी और दूसरा हैंड सैनिटाइजर्स। तीसरा हमने अपने लिस्ट पे रखा है एंटीसेप्टिक क्रीम्स। दोस्तों, जब फ्लड आती है, घर का सब कुछ बह जाता है फ्लड के साथ, और पानी के नीचे क्या होता है आपको नहीं पता। टूटा हुआ बोतल का टुकड़ा, नेल्स, कुछ भी आ सकता है आपके पैर के नीचे। पैर कट सकता है और सेप्टिक आपका हो सकता है। आप पैर अपना गवा सकते हो, अपना हाथ गवा सकते हो, क्योंकि आपको वहां पर फर्स्ट एड देने लायक कोई होगा नहीं। लेकिन अगर आपके पास एक एंटीसेप्टिक क्रीम हो तो आप अपना फर्स्ट एड खुद कर सकते हैं। किसी सूखी जगह पर जाकर कॉटन से पोंछकर आप एंटीसेप्टिक क्रीम लगा लीजिए। इनिशियली आपका प्रॉब्लम सॉल्व, सेप्टिक से आप बच सकते हैं। ये थर्ड प्रायोरिटी हमने रखा है। फर्स्ट प्रायोरिटी है पानी, दूसरा प्रायोरिटी है हैंड सैनिटाइजर्स, तीसरा प्रायोरिटी है एंटीसेप्टिक क्रीम्स। उसके बाद हमने रखा है मॉस्किटो नेट और मॉस्किटो रेपेलेंट। समझने की बात यह है कि मॉस्किटो नेट फ्लड के वक्त देने से उसका उतना उपयोग नहीं हो सकता है। एक और चीज यहां पे ध्यान रखना है, डोनेट कीजिए, सोचकर डोनेट कीजिए। अभी फ्लड चल रही है, इस वक्त मॉस्किटो नेट का से ज्यादा जरूरत मॉस्किटो रेपेलेंट, यानी कि आप समझ सकते हो ओडोमॉस वगैरह जो हम ऑइंटमेंट लगाते हैं बॉडी पे, वो क्रीम्स लगाते हैं वो, या फिर मोर्टीन, गुड नाइट का जो कॉइल्स वगैरह आता है, या फिर जो अगरबत्तीज आते हैं आजकल मॉस्किटो रेपेलेंट अगरबत्तीज, वो। उससे क्या होगा, ये डेंगू वगैरह का प्रॉब्लम बहुत बढ़ेगा अभी, जिससे कई लोग फ्लड से ज्यादा ये मॉस्किटो मच्छर के काटने से भी लोग मर सकते हैं। तो इसके बाद हमने फोर्थ पे रखा है मॉस्किटो नेट और मॉस्किटो रेपेलेंट्स। यही चीज जो आप सुबह जाकर स्पॉट पर देखेंगे, ये जो आप प्रॉब्लम्स देखेंगे, आपको बहुत दुख लगेगा। लेकिन जब शाम ढल जाती है, जब अंधेरा होने लगता है, तब ये पिक्चर पूरी तरीके से चेंज हो जाता है।
कुछ भी हो सकता है आपके पास, आपके साथ सांप, मेंढक और भी बड़े सारे पॉइजनस एनिमल्स आपके आसपास घूम रहे होंगे। आपके पास कोई सूखी जगह नहीं होगी जहां पर आप जाकर सेफ रह सकते हो। इसीलिए हम लोग सोच रहे थे कि मेकशिफ्ट टेंट्स और कैंडल्स एंड मैच बॉक्सेस। मेकशिफ्ट टेंट्स मतलब घर आपको मिलेगा नहीं, सर छुपाने के लिए आपको जगह मिलेगा नहीं, तो बेस्ट होता है मेकशिफ्ट टेंट्स मतलब टेम्पररी टेंट हाउस जहां पे लोग अपना सर छिपा सकते हैं बारिश के वक्त। मैं जब ये वीडियो बना रहा हूं आपके सामने, अभी भी बैकग्राउंड में आप बाहर बहुत बारिश हो रही है। यही बारिश हमारे आस पड़ोस के एरियाज में भी हो रही है, जहां पर पानी थोड़ा सा नीचे आया था, अब फिर वो जगह पर आ जाएगी। तो उनको सूखे जगह पर ले जाना तो ठीक है, लेकिन ले जाकर हम रखेंगे कहां पर? इसके लिए हमें मेकशिफ्ट टेंट्स की जरूरत है। उसके लिए मटेरियल होता है बैम्बूज, टारपोलिन जिसको हम तिरपाल कहते हैं, इन सब की जरूरत है। उसके बाद रात के लिए कैंडल्स एंड मैच स्टिक्स, और अगर पॉसिबल हो, फाइनेंशियल हेल्प अगर हमारे पास हो तो सोलर लाइट्स इफ पॉसिबल, अगर पॉसिबल हो तो। जी हाँ, गवर्नमेंट, एनडीआरएफ टीम, हर कोई बड़े सारे संस्था हमारे साथ जुड़ चुके हैं। असम के फ्लड रिलीफ के लिए सब आगे आए हैं, लेकिन ध्यान रखिएगा हम लोग जो भी करें सोच समझकर ऑर्गेनाइज्ड तरीके से करने से ज्यादा अच्छा होता है हमारे लिए। क्योंकि परसों हम 2-4 जगह पर गए थे, वहां पे हमें पता चला चावल है, पानी थोड़ा बहुत है, हल्दी है, दाल नहीं है। चावल हर कोई डोनेट कर रहा है, दाल कोई डोनेट नहीं कर रहा है। कहीं दाल डोनेट कर रहा है तो चावल डोनेट नहीं कर रहा है। यू हैव टू बी वेरी वेरी अवेयर व्हाट यू आर डोनेटिंग। जहां पे भी आप डोनेट कर रहे हो, पहले उस जगह का सर्वे करो आप। हम जहां सर्वे करके आ रहे हैं, ये लिस्ट जो मैंने आपके सामने रखा है, ये लिस्ट पूरा सर्वे करने के बाद हमने बनाया है। हमारे पड़ोस के जो जगह है, यहां पर हमने सर्वे करने के बाद हमें पता चला कि पानी की सबसे बड़ी प्रॉब्लम है, पानी लोगों को नहीं मिल रहा है। हैंड सैनिटाइजर्स की जरूरत है, एंटीसेप्टिक क्रीम्स की जरूरत है, मस्कीटो रिपेलेंट या फिर मस्कीटो नेट, कैंडल्स एंड मैच स्टिक्स और मेकशिफ्ट टेंट्स। ये है फ्लड के वक्त जो हमें जरूरत पड़ेगी। आपको अगर रिलीफ के लिए आप अगर आगे आना चाहते हैं तो ये सारी मटेरियल्स देकर आप हमें हेल्प कर सकते हो। हम आपको गारंटी देते हैं, हम सामान उस जगह तक, उस पीड़ित लोगों तक पहुंचा देंगे। उसके बाद आती है आफ्टर फ्लड सिचुएशन, जो कि उससे भी खतरनाक है। आफ्टर फ्लड मतलब जब फ्लड का पानी नीचे गिरता है, गिरने के बाद जो सूखी जमीन थी पहले, पानी गिरने के बाद वो मार्शी लैंड हो जाती है, मतलब कीचड़ से भर जाती है, और जितने भी जानवर मर चुके हैं उनका शव सड़ने लगता है, उससे गंदी स्मेल्स आती है, और आसपास का जो वाटर सोर्सेस है, पानी का जो स्रोत है, वो सारा पोल्यूटेड हो जाता है। इन्फेक्शंस होने के लिए कुछ मिनटों की जरूरत है। एक हल्की सी गलती और आपके अंदर फूड पॉइजन हो सकता है। आपको बहुत बड़ी टाइफाइड, कोलेरा, डायरिया, डिसेंट्री, ये सब कॉमन है। लोग मरेंगे तो इस वजह से मरेंगे फ्लड के बाद। इसको बहुत ध्यान से आप सुनिएगा। आफ्टर फ्लड के बाद जो सिचुएशन होता है, वहां पर लोग बहुत कम जाते हैं। फ्लड के बाद बड़े सारे लोग जाएंगे, फ्लड के बाद कोई नहीं जाने वाला है, क्योंकि वहां पे कीचड़ रहता है, गाड़ी नहीं घुस पाएगा। गाड़ी आपको सूखी जगह पर रखकर वॉलंटियर्स लेकर सामान के साथ अंदर जाना पड़ेगा उस गांव के अंदर। अगर आप तैयार हैं तो आप आगे आ सकते हैं। इसके लिए हमें क्या क्या जरूरत है, देखिए। सबसे पहली चीज डीडीटी पाउडर्स या फिर कोई भी डिसइंफेक्टेंट्स, फिनाइल्स। इससे क्या होता है, जो मरे हुए सांप, बिल्ली, कुत्ते या फिर कोई भी जंतु जो भी डेड मरे हुए हैं, उनसे जो हमारे साथ कोई हमारे खाने में या फिर कोई भी चीज इन्फेक्ट हो सकती है, हमें प्रॉब्लम हो सकता है, वो नहीं होने वाला है। डीडीटी, फिनाइल्स वगैरह हमें चाहिए, डेटॉल, ये सब हमें चाहिए होगा। फिर आती है हमारे पास मस्कीटो नेट्स अगेन। अब हमें मस्कीटो नेट्स की जरूरत पड़ेगी, मस्कीटो रिपेलेंट से ज्यादा नेट्स की जरूरत पड़ेगी, क्योंकि लोगों को बेड्स वगैरह जो है उनको हम लोग चेंज करा के टेम्पररी बेड्स वगैरह प्रोवाइड कर देंगे, तो रात को सोने के लिए उनको मस्कीटो नेट्स की जरूरत पड़ेगी। और एक सबसे बड़ी चीज जिसके ऊपर मैं बहुत ज्यादा ध्यान देता हूं, एडुकेशन। दोस्तों, 33 में से 30 डिस्ट्रिक्ट पानी के अंदर है, मतलब इसका हमारे नेक्स्ट जनरेशन के ऊपर क्या इफेक्ट पड़ सकता है, आप सोच कर देख लीजिए। बुक्स, कॉपीज, एडुकेशन मटेरियल्स, कुछ भी इनको नहीं मिलने वाला।
दे हैव टू स्टार्ट फ्रॉम जीरो, सब कुछ जीरो से स्टार्ट होगा। डॉक्यूमेंट्स खत्म, मार्कशीट्स खत्म, सब कुछ स्टार्ट होगा जीरो से। इसके लिए बच्चों को वो मोटिवेशन चाहिए। इसीलिए मैं अभी अपील करता हूं, अगर कोई मोटिवेशनल स्पीकर, कोई इंस्पिरेशनल स्पीकर हमारे इस वीडियो को देख रहे हैं, मैं उनसे रिक्वेस्ट करूंगा कृपया करके फ्लड खत्म होने के बाद 2-4 अवेयरनेस प्रोग्राम्स इन डिस्ट्रिक्ट्स में जाकर करें, ताकि बच्चों का जो पढ़ाई के अंदर से जो एक अट्रैक्शन था वो हट गया है, क्योंकि उन्होंने बहुत ही छोटे उम्र में बहुत बड़ी तबाही देख ली है। उनको मोटिवेट करने के लिए मैं आप सभी से दरख्वास्त करता हूं, जो भी मोटिवेशनल स्पीकर इस वीडियो को देख रहे हैं, कृपया करके आगे आए और अवेयरनेस कैंपेन करने के लिए तैयार हो जाए। और फाइनली रिहैबिलिटेशन, फ्लड के बाद इनको रिहैबिलिटेशन प्रोवाइड करना, फिर से उनको सामान्य रूप से जिंदगी गुजारने के लिए तैयार करके देने की ड्यूटी भी हमारी है। दिस वीडियो इज नॉट फॉर असम ओनली, ये सिर्फ असम के लिए नहीं है। जैसे कि आप लोग सब खड़े थे केरला के साथ, स्टैंड विद केरला, मैं आशा करता हूं आप सब असम के साथ भी खड़े होंगे विद हैशटैग स्टैंड विद असम के साथ। इस वीडियो को देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। सिर्फ स्पॉटलाइट गुरुजी पर ही नहीं, बड़े सारे चैनल्स पे ये वीडियो चलने वाला है। इसको शेयर करें ताकि उन लोगों तक पहुंचे जो हमारे आसपास के एरियाज में हैं, जो हमें फाइनेंशियल हेल्प ना देकर, हम आपको बार बार कह देते हैं, मैं आपको फिर से कह देता हूं कि हमें फाइनेंशियल हेल्प नहीं चाहिए। वी डू नॉट नीड मनी, हमें पैसा नहीं चाहिए। अगर ये वीडियो आप शेयर कर सकते हो, हमारे आसपास के जो वॉलंटियर्स, हमें वॉलंटियर्स चाहिए, लोग हमारे साथ जुड़े, हमें मटेरियल प्रोवाइड करें। जैसे कि मैंने आपको कहा, पानी, हैंड सैनिटाइजर्स, एंटीसेप्टिक क्रीम्स, मस्कीटो नेट्स, रिपेलेंट्स, कैंडल्स, मैच स्टिक्स वगैरह, ये सब हमें प्रोवाइड करें। हम आपको गारंटी देते हैं इन चीजों को लेकर हम सटीक जगह पर पहुंचाने का रिस्पॉन्सिबिलिटी हम लेते हैं। हमारे साथ बड़े सारे संस्था भी जुड़े हुए हैं, तो आशा करते हैं आप सब आगे आएंगे। मैं फिर से कह रहा हूं, फाइनेंशियल हेल्प हमें नहीं चाहिए। अगर आपको फाइनेंशियल हेल्प करना है तो सीएम रिलीफ फंड जो डिस्क्रिप्शन लिंक में है, वहां पे आप हेल्प कर सकते हो। लेकिन अगर आप असम से हो, नाहरकटिया के आसपास से हो, तो प्लीज आगे आए और मटेरियल डोनेशन करें। मटेरियल डोनेशन मतलब जो मैंने अभी आइटम्स आपको कहा, इन मटेरियल को डोनेशन करें और जितना जल्दी हो सके। आज है 20 जुलाई, 22 मैक्सिमम 22 तारीख तक जो हमारे पास मटेरियल होगा वो लेके हम निकल जाएंगे स्पॉट पर। अभी भी सर्वे चल रहा है अलग अलग जगह का। आशा करता हूं आप लोग सब हमारे साथ जुड़ेंगे और हैशटैग स्टैंड विद असम टैग के साथ इस वीडियो को आगे बढ़ाएंगे और वॉलंटियर्स गैदर करने में हमें मदद करेंगे। धन्यवाद। जय हिंद, जय असम।